छिंदवाड़ा में मासूम बच्चों की मौत के गुनहगार दवा फैक्ट्री के मालिक गोविंदम रंगनाथम को गिरफ्तार कर लिया गया है। एमपी से गई एसआईटी टीम ने आज चेन्नई से उसे गिरफ्तार कर रिमांड पर लेकर छिंदवाड़ा लाया जा रहा है। उधर नागपुर में इलाज के लिए भर्ती बच्चों की मौत का सिलसिला भी थम नहीं रहा। एक और बच्चे ने आज इलाज के दौरान दम तोड़ दिया। इस तरह जहरीले सिरप से मरने वाले बच्चों की संख्या बढ़कर अब 23 हो गई है। हालांकि आज सीएम डॉक्टर मोहन यादव मुंबई जाने से पहले नागपुर गए और अस्पताल में उपचाररत बच्चों के परिजनों से भी मिले। देखिए इस दुखद घटना पर हमारी ये विस्तृत रिपोर्ट। 23 मौतों का गुनहगार चेन्नई से गिरफ्तार। तमिलनाडु में मौत की फैक्ट्री। मध्य प्रदेश राजस्थान में बांटी मौत। 23 मासूम बच्चों की मौत के कातिल कारोबारी को मध्य प्रदेश एसआईटी ने चेन्नई से गिरफ्तार कर लिया। आरोपी जी रंगनाथन मध्य प्रदेश और छिंदवाड़ा में जहरीली शराब से हुई बच्चों की मौत के बाद से फरार था। आरोपी जी रंगनाथन कांचीपुरा स्थित श्रीसन फार्मा का मालिक है, जो तमिलनाडु से पूरे देश में जहरीली शराब का कारोबार कर रहा था। भारी मशक्कत, भारी चुनौतियों के बाद आखिरकार मध्य प्रदेश से आई स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम को आरोपी कंपनी के मालिक की ट्रांजिट रिमांड हासिल करने में सफलता मिल गई। तमिलनाडु सरकार की तरफ से कोऑर्डिनेशन कोऑपरेशन न मिलने की वजह से काफी चुनौतियों का उसे सामना करना पड़ा। इधर जहरीली सिरप पीने के बाद मौत से जंग लड़ रहे छिंदवाड़ा के एक और बच्चे ने नागपुर में इलाज के दौरान दम तोड़ दिया। अभी भी 4 बच्चे गंभीर हालत में हैं, जिन्हें देखने मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव नागपुर पहुंचे। अब हमने तुरंत एसआईटी का गठन किया था और आज मुझे जानकारी दी गई कि हमारी पुलिस ने न केवल तमिलनाडु के अंदर उस दवा निर्माता को पकड़ा है, दबोचा है। ये बात वो बताती है जिसके कारण से हमारी सरकार इन कामों के कारण जानी जाती है, जो दक्षता के आधार पे होते हैं। किसी बात की आवश्यकता हो, यहाँ से कहीं ले जाके एम्बुलेंस लगाना हो या कहीं भी, तो उन्होंने कहा नहीं, जितना बेहतर हो सकता करे भी रहे और उम्मीद करेंगे कि जितना जल्दी अच्छे हो जाए, स्वस्थ हो जाए, सारी व्यवस्था सरकार के द्वारा से कर रहे हैं। इससे पहले मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव छिंदवाड़ा भी जा चुके हैं। कई अधिकारियों पर सख्त एक्शन भी हुआ। वहीं तमिलनाडु ड्रग कंट्रोल डिपार्टमेंट ने 2 अधिकारियों को सस्पेंड कर दिया। बच्चों की मौत पर सियासत भी खूब हो रही है, लेकिन अब बीजेपी सीधे राहुल गांधी को निशाने पर ले रही है। तमिलनाडु सरकार के बहाने बीजेपी ने राहुल गांधी को घेरने की कोशिश की और उनसे कई सवाल पूछे। बीजेपी ने पूछा कि राहुल गांधी बच्चों की मौत पर खामोश क्यों हैं? राहुल की यह चुप्पी आखिर किसके इशारे पर है? क्या कांग्रेस तमिलनाडु सरकार की लापरवाही पर पर्दा डाल रही है? क्या बच्चों की जान से बड़ा कोई राजनीतिक गठबंधन है? तमिलनाडु में डीएमके की सरकार है, जो इंडी गठबंधन में शामिल है। यही वजह है कि बीजेपी ने राहुल गांधी को निशाना बनाया। हमारे मुख्यमंत्री ने स्वास्थ्य मंत्री से एक शब्द नहीं पूछा। इसका पाप उसके सर पे, उसका पाप उसके सर पे, एक दूसरे को दोषी ठहरा रहे हैं। मूल भावना है बच्चों की हत्यारी सरकार है और स्वास्थ्य मंत्री का इस्तीफा होना। किसी को भी गिरफ्तार करो, बच्चों की जान नहीं आ सकती, ये सरकार हत्यारी। पूरे प्रदेश में जब तक स्वास्थ्य मंत्री इस्तीफा नहीं देगी, कांग्रेस सड़क पर है। अब देखिए, इस घटना से तो सभी को तकलीफ है। सब अपने अपने तरीके से सरकार कार्रवाइयाँ कर रही है और विपक्ष अपने तरीके से अपना प्रदर्शन कर रहा है। तो इसमें कोई राजनीति का विषय नहीं है, ये तो मानवता का विषय है। तो मध्य प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष जीतू पटवारी ने इसे घोर लापरवाही बताकर करारा हमला बोला। इतना कि नहीं, कांग्रेस ने पूरे मध्य प्रदेश में ब्लॉक और जिला स्तर पर कैंडल मार्च निकाला, जहरीली शराब से मरे बच्चों को श्रद्धांजलि दी और स्वास्थ्य मंत्री से इस्तीफा मांग लिया। मध्य प्रदेश में कांग्रेस पार्टी सड़क पर उतर गई है। आज राजधानी भोपाल के रोशनपुरा चौराहा पर कांग्रेस पार्टी सड़क पर उतरकर बच्चों की हुई मौत को लेकर विरोध प्रदर्शन कर रही है। आपको मैं तस्वीर दिखाता हूं। खुद जो है प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी जो है सड़क पर उतरे हैं। उनके हाथ में आपको कैंडल नजर आ रहा है। ये कैंडल मार्च किया जा रहा है और ये पूरा प्रदर्शन दरअसल इसलिए हो रहा है क्योंकि देखिए, मध्य प्रदेश में जहरीली सिरप पीने की वजह से 20 से ज्यादा बच्चों की मौत हो गई है। बच्चों की मौत पर कांग्रेस सड़क पर उतरी है, मगर दुखद बात यह है कि नागपुर के अच्छे अस्पतालों में बेहतर इलाज के बाद भी मासूम बच्चों की तबीयत सुधर नहीं रही। बताया जा रहा है कि जहरीले सिरप ने बच्चों की किडनी समेत सभी नाजुक अंगों पर बुरा असर डाला है।
जिससे बच्चों की रिकवरी बहुत मुश्किल हो रही है। नागपुर गए 8 बच्चों में से 4 की मौत हो गई है। बाकी के बच्चों की सेहत के लिए भी इलाज और दुआएं एक साथ चल रही हैं। छिंदवाड़ा की ये घटना प्रदेश सरकार और बच्चों के परिजनों को बहुत गहरा जख्म दे गई है, जिसे लंबे समय तक भुलाना मुश्किल होगा।